Hello students, so today we are going to learn lesson number 4 from EV and that is water safe for drinking. But before starting the lesson, we would like to know few properties of water. Okay, so here I have my friend Harshita. Okay, say hi Harshita. Hi everyone. Hello Harshita. So you are going to help us to learn the properties of water. Okay? Okay. Okay. So Harshita, tell me what can you see here in front of you? I can see 2 spoons, 6 glasses kept in one plate and there is water in the glasses. I can see turmeric powder, salt, sugar and alum. Also I can see oil and soil. Okay, thank you very much Harshita. Very good Harshita. So Harshita, can you please explain once again in Hindi for all of us? Yes. Okay. तो मुझे मेरे सामने 6 glasses दिख रहे हैं जिनमें आधा आधा पानी भरा हुआ है और इधर मुझे दिख रही है शक्कर, फिटकरी और हल्दी और मिट्टी, नमक, तेल और 2 चम्मच. ओके, थैंक यू वेरी मच हर्षिता. ओके, सो हर्षिता, नाउ यू हैव टू डू वॉट एवर आई टेल यू. ओके, यू हैव टू फॉलो माई इंस्ट्रक्शंस. तो हर्षिता, अभी आपने, मैं जो जो चीज़ आपको बोलूँगी वो चीज़ आपने 1 चम्मच यहाँ से लेनी है एंड यू हैव टू पुट इन एनी वन ऑफ द ग्लास एंड यू हैव टू मिक्स इट विथ द अदर स्पून. ओके, सो ओके हर्षिता, टेल मी वॉट इज दिस? दिस इज एलम. ओके, सो यू कैन पुट दिस इन वन ऑफ द ग्लास. Very good. This glass. And mix it. Yes, stir it well. Yes, so what has happened to the alum? Is there any alum in the water? No, the alum has got mixed with the water. Jo fitkari thi, wo pani ke andar mil gayi. अच्छा, सो हियर व्हेन वी आर लर्निंग साइंस, सो हियर वी कैन से द एलम हैज डिसॉल्वड. वी कैन नॉट से मिक्स, वी कैन से डिसॉल्वड इन द वॉटर बिकॉज नाउ वी कांट सी एनी एलम इन द वॉटर, राइट? या हाँ, सो व्हाट वी विल से, कम ऑन रिपीट द सेंटेंस. द एलम हैज डिसॉल्वड इन द वॉटर. वेरी गुड. ओके, नाउ हर्षिता, टेक अ हाफ स्पून ऑफ शुगर एंड पुट इट इन द second glass. Yes, take some more sugar. Yes, and put it in that same glass, second. Yes, now mix it well. Now let us see friends what is going to happen. What do you think Harshita, what is going to happen? I think it's also going to dissolve in it. Okay, let's see whether it gets dissolved in it or not. Yes, so is there any sugar left? No, there's no sugar left. See, we can see here that there is no sugar left in the water. Very good. So, keep it down. Show me the alum one even. Alum glass, that first glass. Is any alum left in the glass? No, there is no alum left in the glass. Okay. So, what can we say? The alum and sugar has dissolved into the water. Yes, तो alum और sugar क्या हो गई है, पानी में पूरी तरह से पिघल गई है, है ना? So friends, are you enjoying? And yes or no, Harshita? Yes, yes I am. Yes, so again we are going to have more fun. So now Harshita, take what is this Harshita? This is salt. Yes, so you can take half spoon of salt and you can put it in the glass number 3. Yes. 3. Now keep that spoon and mix it with that other spoon. Now let us see friends, देखते हैं कि अब ये नमक, जो salt को क्या कहते हैं हम, नमक, also we can say it common salt. तो अभी ये common salt इसमें mix होगा कि नहीं. So what do you feel Harshita? What do you think? I think while looking it, I think that it's going to dissolve it. Okay. It's going to dissolve. Okay. So let us see friends. Okay, so show us Harshita. Look, it's dissolved completely. Oh yes, the salt has dissolved in the water. Salt पानी में क्या हो गया है, पूरी तरह से पिघल गया है.
Now you can take a half spoon of sand. Sand को क्या कहते हैं हिंदी में? मट्टी. Very good. तो ये जो मट्टी हमें दिख रही है, ये मट्टी हम लेंगे और अभी ये glass number 4 में डालेंगे. Okay. And now what will we do? Mix it well. Yes, we will mix the sand and the water. Oh my God, what is happening over there? Is the soil or sand getting dissolved in it? No, not at all. क्या हो रहा है? The water is becoming brown. क्या हो गया यहाँ पर? ये पानी क्या हो गया है? Brown हो गया है. और क्या लगता है हर्षिता आपको कि क्या ये मट्टी वो शक्कर की तरह, नमक की तरह पानी में पूरी तरह से डिसॉल्व होगी या सिर्फ मिक्स होगी? नहीं, मुझे लगता है सिर्फ मिक्स होगी. सिर्फ मिक्स होगी. डिसॉल्व होगी क्या? नो. नहीं, डिसॉल्व का मतलब क्या होता है? मतलब में वो मिक्स हो जाएगा. हाँ, मिक्स होगा या पिघल जाएगा? पिघल जाएगा. मिक्स होना मतलब सिर्फ वो पानी में मिक्स होगा. पिघल जाना मतलब पानी में जाने के बाद भी पानी का कलर भी वैसा ही रहेगा एंड पानी वैसा ही क्लियर दिखेगा और उसमें से वो जो भी चीज हमने डाली है वो गायब हो जाएगी, वो दिखेगी नहीं बिकॉज वो कम्प्लीटली पिघल गई उसमें, है ना. सो नाउ यू कैन टेक अप दैट ग्लास एंड शो योर फ्रेंड्स दैट what can you say about this sand? Sand has it dissolved completely? No. Only the water has become brown. हाँ, water has become brown and so what can we say? So whether the sand has dissolved or not? No. The sand has not dissolved. Sand पानी में पिघल नहीं सकती. वो पिघली नहीं है. सिर्फ पानी का रंग बदला है, वो मिक्स हुई है. नाउ हर्षिता, ये व्हाट इज दिस? दिस इज टर्मरिक पाउडर. हाँ, हिंदी में कहते हैं हल्दी. ओके, हल्दी पाउडर है ये. तो अभी आप हर्षिता ये हाफ स्पून हल्दी पाउडर ले सकते हो एंड यू कैन पुट इट इन द ग्लास नंबर 5. यस, एंड नाउ यू कैन मिक्स इट. स्टर इट वेल एंड लेट अस सी फ्रेंड्स व्हाट इज गोइंग टू हैपन. इट्स going to be a fun. Yes or no, Harshita? Yes, it is. Okay. Yes. So let us see. Harshita is going to show us. So we can see here. What is your opinion, Harshita? My opinion. Yes. So what can you say, Harshita, about this turmeric powder mixed in water? This turmeric powder mixed in water means it's just mixed. But not dissolved. Okay, तो ये यहाँ पर ये हल्दी पाउडर पानी में मिलाने से वो सिर्फ मिक्स हुआ है बट वो डिसॉल्व नहीं हुआ है. इसे हम डिसॉल्व होना नहीं कह सकते, पिघला नहीं है वहाँ पर. Okay, so now हर्षिता, what is this? This is oil, जिसको हिंदी में हम तेल कहते हैं. Yes, so take the oil. Yes, take the oil and you can put it in the last glass. Yes, let's see friends, the oil has been put in the glass. Yes, now mix it, Harshita. Mix the oil and the water. What do you think? What's going to happen? I think that the oil is going to be separated by the water. Okay. There is going to be a layer of oil and the water is going to be down. Okay, means the oil will not get mixed with the water even. It will not even get mixed with the water Yes, not even it will dissolve in the water. So you can keep the spoon and let us see what has happened. You can show us. Yes. Wow. So here we can see. See, the oil has separated from water. Neither it has mixed with water nor it has dissolved in the water. Yeah. Yes, Harshita? Yeah. So friends, yes, you can keep it down. Okay, so Harshita, now we did this experiment and you might have learned something out of this. Okay, yeah. So now you have to tell us what things out of these 6 things that we took for this experiment, what things got dissolved in the water? The alum and sugar. Yes. And salt. Very good. Excellent, my child. So here the 3 things, that is the sugar, in this glass it was alum, here it was salt, and here
here it was sugar and here salt. So the three things have completely dissolved in the water. We can see that we cannot find those things in the water. The water is crystal clear. And what things have not dissolved in water? Yeah, it's easy. The soil and the oil. Yes. The oil has even not got mixed. Yes. And the turmeric powder. Yes. So here we can see the sand that we took, the turmeric powder and the oil. These three things have not got dissolved in the water. So here we have learned something. Yes or no? Yes. So here we have learned about substances, that is the things that we took, and the substances we saw of two types, that is some substances dissolved in water, means jo pighal gaye puri tarah se, and some substances that do not dissolve in water, jo pani mein nahi pighle. तो जो पानी में पिघल गए, जो डिसॉल्व हो गए कम्प्लीटली, उन सब्सटेंस को हम कहते हैं सोल्यूबल सब्सटेंसेस. तो जो सब्सटेंसेस डिसॉल्व हो जाते हैं पानी में, कम्प्लीटली पिघल जाते हैं, उन सब्सटेंसेस को हम सोल्यूबल सब्सटेंसेस कहते हैं. हमने जैसे एग्जांपल्स देखा, शुगर यानी कि शक्कर पानी में पिघल गई, सॉल्ट नमक, हनी मतलब शहद, एलम मतलब फिट करी. तो ये चीजें अगर हम पानी में डालते हैं तो ये चीजें पानी में डिसॉल्व हो जाती है, पिघल जाती है, इसीलिए इन चीजों को, इन सब्सटेंसेस को हम सोल्यूबल सब्सटेंसेस कहते हैं. और यहाँ पर हमने देखा सैंड यानी मिट्टी, ऑयल यानी तेल, एंड टर्मरिक पाउडर मतलब हल्दी का पाउडर. तो ये चीजें जब हमने ग्लासेस में डाली थी तो वो बिल्कुल भी पानी में डिसॉल्व नहीं हुई, मतलब वो पिघली नहीं पानी में, वो मिक्स हुई लेकिन पिघली नहीं. तो ऐसी चीजों को हम कहते हैं, ऐसे सब्सटेंसेस को हम कहते हैं इनसोल्यूबल सब्सटेंसेस. ठीक है, तो लास्ट में इससे हमने पता किया कि वॉटर इज अ यूनिवर्सल सॉल्वेंट. सॉल्वेंट मतलब ऐसी चीज जो अपने अंदर हर कोई भी चीज को पिघलाने की क्षमता रखता है. सो वॉटर इज अ यूनिवर्सल सॉल्वेंट. सो हैव यू अंडरस्टूड हर्षिता? Yes, I have. Okay, so now please tell me what are the substances that dissolve in water called? The substances which dissolve in the water are called soluble. Yes, very good. So soluble substances and insoluble substances जो पानी में पिघल जाते हैं, डिसॉल्व होते हैं, वो होते हैं, जो पानी में पिघल जाते हैं वो होते हैं सोल्यूबल सब्सटेंसेस. और जो पानी में नहीं पिघलते वो होते हैं इनसोल्यूबल सब्सटेंसेस. सो आई थिंक गाइज, फ्रेंड्स, आप हर्षिता, एवरीवन, यू ऑल हैव गॉट क्लियर्ड विद दिस कंसेप्ट, व्हाट आर सोल्यूबल सब्सटेंसेस एंड व्हाट आर इनसोल्यूबल सब्सटेंसेस. Yes or no? Yes, yes. Yes. So in this concept, we are going to learn about solution in your textbook. Solution वो चीज होती है कि जब पानी में अगर हम कोई शक्कर जैसी चीज मिलाते हैं तो वो क्या बन जाएगा? When water and sugar is mixed, तो it becomes sweet water. तो ये sweet water क्या हो गया? एक तरह का solution हो गया. देन वॉटर एंड सॉल्ट को जब हम मिक्स करेंगे तो वो क्या बन जाएगा? सॉल्टी वॉटर मतलब नमकीन पानी बन जाएगा. ये मीठा पानी बनेगा और ये नमकीन पानी बनेगा. लेकिन जब ये दोनों को मिक्स करते हैं तो ऐसे मिक्सचर को हम कहते हैं सोल्यूशन. ठीक है, तो इसके एग्जाम्पल्स है ORS, जैसे इसका फुल फॉर्म है ओरल रिहाइड्रेशन सोल्यूशन. ये कब दिया जाता है? गिवन ड्यूरिंग लूज मोशंस. जब आप बीमार होते हो, जब आपको लूज मोशंस हो जाते हैं, आपके बॉडी का पानी कम हो जाता है, तो अब आपको याद होगा कि डॉक्टर आपको क्या देते हैं? टेट्रा पैक में ORS देते हैं ना हर्षिता? यस. तो वो ORS ही होता है जो आपके बॉडी में क्या करता है? वॉटर, शुगर एंड सॉल्ट का बैलेंस करता है. तो दैट इज ORS भी क्या है? सोल्यूशन का एग्जाम्पल है. दूसरा, आपने देखा होगा कि जब कोई पेशेंट हॉस्पिटल में बीमार होता है, हॉस्पिटल में आप एडमिट होते हो, तो आपको क्या लगाते हैं डॉक्टर? सलाइन लगाते हैं. तो सलाइन क्या होता है? वॉटर और सॉल्ट का
पानी और नमक का मिक्सचर होता है और फिर उसमें वो डॉक्टर मेडिसिंस डालकर आपको ठीक करते हैं। तो वो जो सलाइन है वो भी क्या है, एक सॉल्यूशन का एग्जांपल है। दैट इज आल्सो अ काइंड ऑफ सॉल्यूशन। सो सॉल्यूशन कैन बी अ स्वीट वाटर, कैन बी अ सॉल्टी वाटर, इट कैन बी एन ORS, इट कैन बी अ सलाइन, ओके वाटर। एंड वन फ्यू मोर थिंग्स दैट वी डोंट नो दैट आर, जो समुन्दर का पानी होता है वो सॉल्टी होता है, ये तो पता है ना हम सबको? हाँ। क्यों सॉल्टी होता है? क्योंकि उसमें समुन्दर में अपने आप नेचुरल सॉल्ट बनता है, इसीलिए अपने आप वो पानी सॉल्टी हो जाता है। बट क्या वो पानी सेफ है हमारे पीने के लिए? नहीं। सो द सी वाटर इज नॉट सेफ फॉर ड्रिंकिंग। एंड जो कुएं का पानी होता है, वाटर ऑफ डिफरेंट वेल्स हैव डिफरेंट टेस्ट। हर कुएं का पानी अलग अलग टेस्ट का होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो जमीन से पानी आता है तो पानी के साथ साथ जमीन में बहुत सारी सब्सटेंसेस होते हैं, वो पानी के साथ डिजोल्व हो जाते हैं एंड उसी वजह से वो पानी को टेस्ट देते हैं। दैट्स व्हाई हर कुएं का पानी अलग अलग टेस्ट का होता है। जो सब्सटेंसेस जमीन से उसको मिलते हैं वो पानी में मिक्स होंगे और वो पानी का टेस्ट बन जाता है। एंड द लास्ट इज सोडा वाटर। आपने सोडा वाटर पिया होगा ना, सोडा पानी है ना आप पीते हो। तो सोडा पानी में देखो, जब वो ऊपर से जब ढक्कन खोलते हैं तो ऊपर से बबल्स आते हैं ना, एयर बबल्स आते हैं। हाँ, तो क्यों होता है? क्योंकि उसमें कार्बन डाइऑक्साइड CO2, ये शॉर्ट केमिकल नेम है कार्बन डाइऑक्साइड का, ये गैस उस पानी के साथ मिक्स किया जाता है और वो डिजोल्व हो जाता है कम्प्लीटली पानी में। वी लर्न्ड अबाउट डिजोल्व ना, सो विच गैस गेट्स डिजोल्व्ड इन वाटर, दैट इज CO2, कार्बन डाइऑक्साइड गैस। ये कम्प्लीटली पानी में डिजोल्व किया जाता है अंडर प्रेशर, बहुत ही प्रेशर के साथ दबाव से वो पानी में डिजोल्व किया जाता है। फिर व्हेन वी ओपन द लिड ऑफ द बॉटल, इसी वो गैस रिलीज होता है, प्रेशर कम होता है, इसी वजह से वो गैस बाहर निकलती है एकदम प्रेशर से, इसीलिए वी कैन सी द प्रेशर और द बबल्स कमिंग आउट ऑफ द बॉटल। सो दीज वर द फ्यू थिंग्स दैट यू आर सपोज टू नो एंड दिस वॉज ऑल अबाउट सोल्यूशन। सो अंडरस्टूड बेटा, वॉट इज सोल्यूशन? यस, वेरी गुड। सो वॉट आर द एग्जाम्पल्स? कैन यू गिव मी टू एग्जाम्पल्स ऑफ सोल्यूशन? स्वीट वॉटर एंड ORS। यस, वेरी गुड। सो स्वीट वॉटर इज ऑल्सो अ सोल्यूशन एंड ORS इज ऑल्सो अ सोल्यूशन। थैंक यू वेरी मच। ओके, सो हेलो चिल्ड्रेन, आई होप कि आपको लास्ट एक्सपेरिमेंट में मजा आया होगा। हर्षिता, मजा आया। यस, सो यू हैव लर्न सो मेनी थिंग्स। सो ऐसे ही आज भी इस एक्सपेरिमेंट में आपको बहुत मजा आने वाला है। तो हर्षिता, से हाय टू योर फ्रेंड्स। हाय एवरीवन। हेलो, हाय एवरीवन। एंड नाउ हियर यू कैन सी समथिंग इन फ्रंट ऑफ हर्षिता, ओके? एंड हर्षिता, अभी आप बताओगे कि आपको क्या दिख रहा है? सबसे पहले व्हाट इज दिस? दिस इज अ बाउल ऑफ वाटर। यस, ये एक बाउल दिख रहा है हम सबको और इसमें पानी भरा हुआ है, ओके। एंड नाउ हियर हर्षिता, टेल मी व्हाट आर दीज थिंग्स? दिस इज अ प्लास्टिक स्केल, दिस इज अ रबर, दिस इज माय पेंसिल। यस, तो ये हर्षिता ने अपने कंपोज बॉक्स में से, ये स्केल प्लास्टिक की स्केल है, ये इरेजर है और ये पेंसिल है। एंड ये क्या है हर्षिता? दिस इज अ प्लास्टिक स्मॉल बॉटल, दिस इज अ प्लास्टिक लिड एंड दिस इज अ रबर बैंड, दिस इज एंड स्टील स्पून, दिस इज एन आयरन नेल। ओके, तो ये हर्षिता ने घर में से लाई है चीजें। ये है स्टील का स्पून, ये है कीला जिसे हम नेल कहते हैं इंग्लिश में, ये है स्पून, ये रबर बैंड, ये एक छोटी सी प्लास्टिक की बॉटल है, ओके? एंड ये भी एक प्लास्टिक का छोटा सा ढक्कन है, ओके? एंड ये लास्ट में क्या चीजें हैं हर्षिता? ये वुडन स्टिक्स है, ये झाड़ के पत्ते हैं और ये कोच पत्थर। यस, सो वी कैन सी फ्यू स्टोन्स हियर, फ्यू वुडन स्टिक्स एंड फ्यू सम लीव्स, ओके? सो नाउ हर्षिता, आई एम गोइंग टू टेल यू टू पुट थिंग्स वन बाय वन इन द वॉटर, ओके? आर यू रेडी? Yes. Show me your thumbs up. Very good. Okay. So now, Harshita, you can put your eraser in the bowl. Just, you have to leave.
ओके नाउ टेक योर पेंसिल. यू हैव टू ऑब्जर्व. हाँ बच्चों, आप सभी ने ऑब्जर्व करना है कि क्या हो रहा है. हर्षिता एक एक करके चीजें डाल रही है पानी में और आप सब ने देखना है. अब ये स्केल गई पानी में. ओके नाउ आगे आगे हर्षिता. अब ये स्टील की स्पून गई पानी में. अभी पत्थर जा रहा है पानी में. लीव्स जा रहे हैं पानी में. रबर बैंड गया. प्लास्टिक बॉटल गई. प्लास्टिक का ढक्कन गया पानी में. ये वुडन स्टिक्स गए पानी में. डाल दो, पत्थर भी डाल दो. सब कुछ डालना है आपको पानी में आराम से. तो ये इस तरह से हर्षिता ने सब कुछ डाल दिया है पानी में. ये लीव्स भी गए पानी में. Okay, so now we can see the whole plate is empty and here all the things have gone into the bowl of water. Okay, so Harshita, अभी आप मुझे बताओगे कि क्या क्या चीजें पानी में क्या देख रहे हो आप. आपने सारी चीजें डाल दी अंदर, तो क्या समझ में आ रहा है? What can you observe here? इधर सब जो प्लास्टिक की चीजें हैं वो तो ऊपर ही तैर रही है. जो प्लास्टिक की छोटी बॉटल है ये तैर रही है, और ये पत्ते तैर रहे हैं, ये रबर बैंड तैर रहा है, और ये स्केल भी अगर छोटी होती तो वो भी तैरती, और ये पेंसिल भी तैर रही है, ये स्टिक्स भी तैर रही है, और ये पत्ते भी तैर रहे हैं, और ये प्लास्टिक की कैप भी तैर रही है. ओके, तो जो भी चीजें आपने अंदर डाली थी उनमें से कुछ चीजों का नाम आपने बताया जो तैर रही है, राइट. अब मुझे बताओ कि कौन सी चीजें क्या हुआ है, बाकी की चीजें कहाँ गई? बाकी की चीज जैसे रबर, स्टील स्पून और जो किला था वो तो अंदर चले गए, और पत्थर भी अंदर चले गए. अच्छा, ये देखिए, ये स्टील स्पून दिख रही है नीचे, और ये कीला भी नीचे गया है. ये इरेजर भी है, और यहाँ पर ये पत्थर स्टोन्स भी दिख रहे हैं जो नीचे गए हैं, राइट. तो अभी आप कुछ बता सकते हो हर्षिता कि क्यों ऐसा हुआ होगा? हाँ, क्योंकि जो प्लास्टिक की चीजें जैसे स्केल और ये प्लास्टिक बॉटल, ये प्लास्टिक कैप, रबर पत्ते, इन सब का वेट हल्का है. अच्छा. इन सब का वजन हल्का है, इसलिए ये ऊपर तैर रही है. लेकिन जैसे स्टील स्पून और वो इरेजर और जो किला था उनका वजन भारी था पानी के लिए. Okay. पानी लाइट होता है तो इसकी वजह से वो पानी के अंदर चले गए. Yes, पानी के अंदर चले गए. सो हियर वी हैव लर्न समथिंग. आपका गैस एकदम करेक्ट था बेटा. सो यहाँ पर हमने देखा कि ये जो पेंसिल थी, प्लास्टिक की जो बॉटल है, लीव्स है, ये लकड़ियाँ हैं, वुडन स्टिक्स, रबर बैंड है, ये प्लास्टिक स्केल है, तो ये सब इसीलिए तैर रहे हैं. सो व्हाट इज द वर्ड इन इंग्लिश जो तैरने को हम? यस, फ्लोटिंग. सो दीज थिंग्स आर फ्लोटिंग ऑन द वॉटर. तो ये चीजें क्या हो रही है? पानी के ऊपर फ्लोट हो रही है ना, तैर रही है. यस, एंड जो चीजें पानी में नीचे बैठ गई उनको कहते हैं इंग्लिश में सिंक. वो पानी में क्या हो गई? सिंक हो गई. एंड जो तैर रही है उनको कहते हैं फ्लोट. अब फ्लोट क्यों हो रही थी? व्हाई द थिंग्स वर फ्लोटिंग? व्हाट इज द रीजन? बिकॉज़ द Those things were light weighted. Yes, lighter than water. Lighter than water. They were having weight. उनका वजन था, लेकिन पानी से उनका वजन क्या था? कम था. तो इसका ये मतलब होता है कि पानी का भी वजन होता है. यस, पानी, वाटर ऑल्सो हैज इट्स ओन वेट, है ना, उसका खुद का भी वजन होता है. और जो चीजें तैर रही है उनका वजन पानी से कम है, वो हल्की फुल्की है ना, पानी से हल्की है वो, इसीलिए पानी के ऊपर वो फ्लोट कर रही है. ओके, सो इसीलिए वो पानी पर फ्लोट कर रही है. एंड द थिंग्स दैट सिंक्ड इनटू द वाटर, जो सिंक हो गई पानी में डूब गई, वो क्यों डूब गई? टेल मी हर्षिता. क्योंकि उनका वजन पानी के वजन से
भारी था, ज्यादा था, यस, बिकॉज जैसे रबर हो गया, स्टोन्स हो गया, स्टील स्पून हो गया, उनका वजन पानी के वजन से ज्यादा था, वो भारी थे पानी से, इसीलिए वो पानी में बैठ गए, वो सिंक हो गए. सो द थिंग्स दैट आर हैवियर देन वॉटर, द थिंग्स दैट आर हैवियर देन वॉटर दे सिंक इन द वॉटर, द थिंग्स दैट आर हैवियर देन वॉटर दे सिंक इन द वॉटर. Very good. So we saw the examples also. Now we will see in this chart. We saw few things. जो things पानी पर float करती है. Float मतलब जो पानी के ऊपर तैरती है. Float on water. पानी के ऊपर तैरती है. वो क्यों तैरती है? क्योंकि वो lighter than water होती है. Lighter than water मतलब वो हल्की फुल्की होती है. पानी से उनका वजन कम होता है. जो उनके एग्जाम्पल्स हमने देखे कि पेंसिल थी, प्लास्टिक की स्केल थी, रबर बैंड था, पत्ते थे, ये क्या थे? पानी पर तैर रहे थे. क्यों फ्लोट कर रहे थे? क्योंकि वो पानी से हल्के थे, लाइटर थे. एंड कुछ चीजें पानी में क्या हुए? सिंक हो गए. सिंक इन वॉटर, सिंक मतलब पानी में पूरी तरह से डूब गए, बैठ गए पानी में. क्यों? क्योंकि वो हैवियर थे. किससे हैवियर थे? वॉटर से, पानी से. वो हैवी थे, पानी से वो ज्यादा भारी थे, ज्यादा वजन था उनका. जैसे स्टील की चम्मच थी, लोखंड का कीला था, स्टोन्स थे, कॉइन भी अगर हम डालते तो वो भी पानी में बैठ जाता. तो कौन सी चीजें पानी में सिंक होती है? जो पानी से हैवियर होती है. सो चिल्ड्रन, आई होप दैट यू ऑल हैव अंडरस्टूड अबाउट द थिंग्स दैट फ्लोट ऑन वॉटर एंड द थिंग्स दैट सिंक इन वॉटर. दे फ्लोट बिकॉज दे आर लाइटर देन वॉटर and they sink in water because they are heavier than water. Okay, so thank you very much.